अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, मैं हूँ टी एम ऑटो से मोहम्मद ताहिर। ये सुजुकी मुलान आई थी। ये गाड़ी नॉकिंग कर रही थी और झटके ले रही थी। तो इसकी प्लग वायरें आप देखें कि मीटर मैंने दोनों पे लगाया हुआ है और ये कांटा बिल्कुल नहीं उठ रहा। आपस में मिलाओ तारे, आपस में मिलाओ। ये आपस में मिलते ही ये देखें आप, कांटा हटा, आगे लगा वापस, ये वापस लगा इस पुरानी वायर पे जो गाड़ी से निकली है, ये लगा दी है। और यहाँ से ये देखें दूसरे पॉइंट पे लगा दिया और ये मीटर नहीं उठ रहा, जिसकी वजह से गाड़ी थोड़ी सी गर्म होने के बाद गाड़ी झटके ले रही थी और नॉकिंग कर रही थी। दूसरी वायर तो ये एक मंगवाई है क्योंकि इसकी बकाया वायरें ठीक थी और एक ही ख़राब थी। ये एक मंगवाई है और इस पर ये देखें, ये लगाते ही कांटा उठता है। हटा वायर, लगा, ये देख, हटा, लगा, ये देखें। तो जब भी आपकी गाड़ी में कोई नॉकिंग का मसला हो या गाड़ी गर्म होने के बाद कोई मिस फायर ले रही हो, झटके ले रही हो, तो एक बार प्लग वायरें आप इस तरह मीटर पे लाजमी चेक किया करें, फिटिंग करें। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। ये वायर फिटिंग कर रहे हैं, लगा दी।